जुत्सु काइसेन कलिंग गेम का पार्ट 2 तो रिलीज हो चुका है, लेकिन उसी के साथ हमें एक और नई अपडेट देखने को मिल रहा है। वो है चेनसो मैन का सीजन 2। अभी सीजन 2 होने वाला है या मूवी होने वाला है ये तो अभी तक अनाउंस नहीं हुआ है, मगर जब हम लोग इसके ट्रेलर की तरफ देखते हैं इसमें हमें कुछ यूएसए का भी सीन भी दिखाया जाएगा। पता नहीं क्या इस आर का नाम तो मैं भूल गया, कुछ एसेसिन क्रीड करके कुछ नाम था आर का, सॉरी उसे छोड़ो। तो यहाँ पर कुछ और एसेसिन हायर करे गए चेनसो डीमन का दिल पाने के लिए। वही सीन चलता चला आ रहा है, सब लोग चेनसो के दिल के पीछे पड़े हैं, लेकिन डेंजी के दिल को किसके पड़ी है आई डोंट नो। इस ट्रेलर में क्या चल रहा है, बिकॉज अभी तक तो मैंने मांगा इसकी पढ़ी नहीं है रेजे आर के आगे वाली। सीजन 1 मैंने तब देखा जब मैं 11th क्लास में था और मुझे ये आइडिया नहीं है कि ये लोग चेनसो मैन के दिल के पीछे क्यों पड़े हैं। प्लीज मुझे बताना अगर किसी को पता हो तो।